आज नमाज़ पढ़ के, ठीक है, हम लोग नमाज़ पढ़ के और जेब वगैरह से लगे। सबसे पहले मैं नीचे आती हूँ। ऑल राइट गाइस, फ्रेश वगैरह होकर मैं इंक्यूबेटर पहुंच गई। स्टूडियो में आज हमें शूट करना था। देन हमारी थी बॉनफायर का इवेंट। सो या माय नेम इज अनामिया जुनेजा और मैं डिजिटल मार्केटर हूँ। रिसेंटली मैंने अपना इंटरमीडिएट प्री इंजीनियरिंग से कंप्लीट किया है। मुझे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के मुझे गवर्नमेंट ऑफ गाइस हमारे अभी है बॉनफायर। ओके सो यू कैन सी यार पता है यहाँ से कितने स्टार्ट होने लगी है। तुम मेरा ब्लॉग नहीं खराब करो, बताइए। मतलब एक एंड लेवल तभी ने मुझे बताया था कि अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम हैं स्किल्स ट्रेडर में और शी इज़ माय बेस्ट फ्रेंड एंड हियर इज़ अ लॉट्स ऑफ पीपल फ्रॉम स्किल्स ट्रेडर्स। या गाइस बैक पर ना म्यूज़िक चल रहे थे, सो मुझे वॉइस ओवर करनी पड़ रही है क्योंकि कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। उसके बाद हम लोग फूड स्टॉल आ गए थे। यहाँ पर डिफरेंट फूड आइटम्स अवेलेबल थे एंड स्टिल गाइस वॉइस ओवर करनी पड़ रही है क्योंकि बैक पर म्यूज़िक था और उसकी वजह से वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। और ये है कॉम्प्लीमेंट्री। पहले मेरा ब्लॉग बनाओ आज चलो ना। नाबिया सब लोग फ्री वाले प्लेट पे आओ। ये आइसक्रीम है शादी की तरफ से। ऑल राइट गाइस, हम लोग ने काफ़ी ज़्यादा इन्जॉय किया वहाँ, गेम्स खेले एंड गिटार सिंगिंग दैट्स ऑल सब कुछ किया। बट व्लॉग सही से शूट नहीं कर पाए बिकॉज वही सिंगिंग से और जो ना म्यूज़िक वगैरह से कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। देन मैं घर आ गई। तो आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ अर्निंग प्लेटफॉर्म का ऐसा व्हाट्सएप ग्रुप आने की तैयारियाँ हो रही है जिसमें आप लोगों को में क्या हो रहा है। तो मैं आज आप लोगों के लिए अर्निंग प्लेटफॉर्म का तो आज मैं आप लोगों के लिए तो आज टिकटॉक पे चवल मारने वाली है। तो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ अर्निंग प्लेटफॉर्म का एक ऐसा ऑफिशियल हाँ ऑफिशियल नहीं आता था। तो मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ अर्निंग। तो मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा नहीं तो आज क्या है ये। तो मैं आप